हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। आपका स्वागत है सूरज कंप्यूटर्स में दोबारा। मैं आपको पहले वीडियो में हमने आपको एप्पल के बारे में बताया था कि एप्पल की स्क्रीन को हमने चेंज करते हुए आपको दिखाया था। उसमें आपको दो तीन चीज़ें बताई थी कि एप्पल की स्क्रीन में क्या क्या प्रॉब्लम आती है। आज हम आपको एप्पल मैक एयर प्रो के बारे में, ये प्रो 12 लैपटॉप के बारे में बताना चाह रहे थे, कीबोर्ड के बारे में कि इसके कीबोर्ड की कुछ की मिसिंग हो जाती है। जैसे लाइक आप देखोगे इस लैपटॉप को, इसमें इसकी की मिसिंग है, ये आप देखोगे। तो हम इसमें आपको बताना चाह रहे थे कि यदि आपके पास की है, की के लॉक वगैरह हैं, तो उनको आप सेफ्टी से एक जगह रख लो। तो ये क्या होता है कि सूरज कंप्यूटर्स में ये चीज़ फिक्स हो जाती है और आपका कीबोर्ड चेंज करने से बच जाता है। आपको मनी सेविंग होती है और आपका कीबोर्ड का ओरिजिनलिटी भी सेम ही रहती है। इस प्रकार की हमने समझा कि आज एक वीडियो बनाई जाए। कुछ बंदे होते हैं कि भाई उठा के फेंक देते हैं की को, तो की जो दोबारा नहीं मिल पाती है सेम की, वो की सेम वही लगती है जो जिस कीबोर्ड से निकली है। इसलिए ये कीबोर्ड आप कीबोर्ड की उठा के रखो। और लोग जो होते हैं, लोग यदि आप लेके आओगे तो सूरज कंप्यूटर से इस कीबोर्ड को फिक्स कर देगा। इसलिए आपको रिक्वेस्ट है कि आप अपने की को ऐसे फेंके नहीं, की को उठा के रखें और जो भी होगा तो उसको फिक्स कर दिया जाएगा आपके सूरज कंप्यूटर्स के यहाँ पे। तो आप इस तरीके से हमने आपको बताया। तो हम सूरज कंप्यूटर्स ये लैपटॉप एप्पल लैपटॉप के आप हर मॉडल में ये आपको रिपेयरिंग का वो सर्विस प्रोवाइड कराते हैं। लाइक कीबोर्ड, आपका कीबोर्ड हो गया, टच हो गया, स्क्रीन हो जाता है, आपका चार्जर वगैरह सब कुछ एसेसरीज आपको सूरज कंप्यूटर्स प्रोवाइड कराता है एप्पल लैपटॉप की। प्लीज़ गिव ए चांस टू सूरज कंप्यूटर्स फॉर सर्विस योर लैपटॉप। थैंक यू फ्रॉम सूरज कंप्यूटर। हमारे वीडियो को आप लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि दूसरे बंदे भी हमारी वीडियो का कोई फ़ायदा उठा पाए, उनको भी कोई फ़ायदा हो। प्लीज़ सब्सक्राइब आवर चैनल एंड लाइक आवर वीडियो।